जी अस्सलाम वालेकुम, ज़मीर महमूद बात कर रहा हूँ। जी प्यारे भाई, ये है प्लम्बर एंड सेंट्री इंस्टॉलर का डिप्लोमा, 1 ईयर का डिप्लोमा है। आप देख सकते हैं बारकोड डायरेक्ट लगा इंस्टॉल कर सकते हैं। स्टूडेंट का नाम है मोहम्मद सलीम वल्द अमीर अहमद। कौंसल ऑफ वोकेशनल प्रोफेशन एजुकेशन पंजाब से रजिस्टर्ड डिप्लोमा है। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। ये देखें cvp.org की वेबसाइट है। ये रोल नंबर इंटर करेंगे इस वेबसाइट में तो आप रोल नंबर इसका चेक कर सकते हैं। ये गवर्नमेंट के जो रजिस्टर्ड अदारे हैं उससे आप चेक कर सकते हैं किस किन से, जैसे सारे यहाँ पर लिखे जो कानून के तहत जो रजिस्टर्ड देते हैं डिप्लोमा। ये बारकोड लगा हुआ यहाँ से स्कैन कर सकते हैं। चेयरमैन हमारे कॉलेज के सिग्नेचर, ये वो चीज़ें मिल जाएगी आपको। और इसके अलावा यहाँ से आपको ये वेरिफिकेशन लेटर जहाँ पर मिल जाए, ये रिज़ल्ट कार्ड है, ये मिल जाएगा आपको। ये रिज़ल्ट कार्ड्स आप हासिल कर सकते हैं और इस रिज़ल्ट कार्ड के ज़रिए फिर ये चेक कर सकते हैं। ठीक हो गया। वेरिफिकेशन लेटर साथ मिलेगा इसके साथ। अगर आप ये लेना चाहते हैं तो हमसे रब्ता कीजिए।